हेलो फ्रेंड, सब आदमी के प्रणाम। जय श्री राम। हम अशोक राय मुजफ्फरपुर से। देखिए मटन बना रहे हैं, देख रहे हैं। ये सब मटन बन रहा है, ये सर बना रहे हैं। आज आज इनका वैरायटी का मटन बनने वाला है। देख रहे हैं ये माल सब है। साइयर तो हम लोग को हालत खराब कहिए दिया है, हम की चक्कर इसमें वाला है। पूरा ITO परेशान किया हुआ है रास्ता भर, इसलिए हम लोग सोचे कि आज मटन बना लेते हैं। बहुत दिन खाला हो गया है, दिवाली चले अभी तक कभी नहीं बनाए हैं, आज बनाने जा रहे हैं। सभी आदमी के प्रणाम। जैसे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा भाई। हम एक छोट गरीब आदमी हैं, ठीक है। हम इससे कितना पैसा बचा हुआ है गिन रहे हैं सब टकाटक। सब आदमी के प्रणाम। जय श्री राम।